अस्सलाम वालेकुम। ARTS की तरफ से हम आए इस पपी को पिक करने के लिए जिसको कार ने हिट किया है। बेचारा बहुत बैड कंडीशन में। ये पपी को हम लेकर आ गए शेल्टर और कंडीशन काफ़ी बैड है। फ़ौरन OPD में लेके जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये देखें, इसको हम ARTS शेल्टर ले आए इस पपी को और बेचारा बहुत तकलीफ़ में।